आज हम लाइव स्केचिंग कर रहे थे पार्क में बैठ के, तो ये बच्चा हमारे पास आता है, बोलता है पेन ले लीजिए। हमें पेन की खास ज़रूरत नहीं थी, लेकिन इससे बात करने पे हमें पता चला कि इसके पापा की डेथ हो चुकी है और इसकी मम्मी की एक छोटी सी शॉप है जहाँ पे वो जो घास वगैरह से टेबल और कुर्सी वगैरह बनाते हैं उनका अपना बिजनेस करती हैं। लेकिन फिर भी इनके ज़्यादा इनकम सोर्स नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा कम वहाँ से इनकी इनकम जनरेट होती है, जिससे कि सिर्फ घर का खर्चा निकल पाता है। और ये बच्चा पेन बेच के अपनी स्कूलिंग कर रहा है, पेन बेच बेच के ये अपनी पढ़ाई का खर्चा निकाल रहा है। बहुत ज़्यादा मेहनती है ये बच्चा। काफ़ी ज़्यादा दूर से साइकिल चला के आता है, अपनी मम्मा को लेके आता है, खुद भी आता है, बहुत दूर से आता है। तो बहुत ज़्यादा मेहनती बच्चा है। अगर आपको बर्ड पार्क में ये दिखता है पानी पेज के पास जयपुर में, तो आप प्लीज़ इसकी हेल्प करें। अगर आपको ये कभी भी मिलता है तो इससे पेन ज़रूर